गई हमारी पहली गाड़ी। अब जाएंगे नई गाड़ी लेने। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। जाएंगे स्पोर्ट्स कार। अब स्पोर्ट्स कार। ये जगह मेरी खाली हो गई आज, खाली खाली लग रही है जगह, देख। यहाँ पे आएगी स्पोर्ट्स कार। तो गाइज अब तो मैंने मन बना लिया स्पोर्ट्स कार का कि मैं फाइनली स्पोर्ट्स कार ले रहा हूँ। तो गाइज अब मैं आपको दिखाता हूँ जो स्पोर्ट्स कार मैंने सोची है लेने की, तो मैं आपको टीवी में दिखाता हूँ और सबको भी दिखा देता हूँ। जो उनसे पसंद आएगी वो देख लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास है यहाँ पे मिनी कूपर। ये भाइयों के लिए बेस्ट लग रही है मुझे, बिकॉज ये ओपन भी हो जाती है। और छोटा है जीप रूबिकॉन। इसके आगे सब फेल है। नेक्स्ट है ये ऑडी टीटी। और ये है मस्टैंग जीटी, जो कि आपने देखा होगा बाबू भैया के पास में भी है। ये नेक्स्ट है डिफेंडर, ये भी ले सकते हैं।